अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? आप सबका ठीक ठाक है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो ये है कि जैसा कि मेरे पास होम थिएटर पड़ा है काफ़ी पुराना, तो ये चल नहीं रहा था, ये ख़राब था। मतलब इसका बेस काम कर रहा था मगर ये जो एक्सटर्नल स्पीकर होते हैं ये काम नहीं कर रहे थे। तो मैंने खोला था सारा, ये देखें काफ़ी दिन पहले। तो मैं चेक कर रहा था मामला क्या है, तो मुझे समझ में आया कि इसका आईसी ख़राब है और इसका जो आउटपुट है ये मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ से इसके स्पीकर की वायर बाहर निकलती है, ये वाली जगह आउटपुट इनपुट, तो ये ख़राब थी। अंदर एक पीस टूटा हुआ था, आपको ठीक से नज़र नहीं आ रहा होगा। ये इसके अंदर कुछ टूटा हुआ था, ये आउटपुट की दोनों है। तो इसको मैंने फिर डायरेक्ट किया, यहाँ से केबल डायरेक्ट कनेक्शन दे दिया बाहर, बिना स्विच के जाएगा। फिर भी ये नहीं चल रहा था, इसमें करंट नहीं आ रहा था। तो फिर मैंने इसमें चेक किया कि इसका जो आईसी होता है ये वाला यहाँ लगा होता है, आईसी से इसका सारा कनेक्शन होता है इनका स्पीकर्स का। तो ये भी बहुत जल्दी डैमेज होते हैं, तो अगर ये हो जाए तो फिर चलते नहीं हैं। तो मैंने आईसी जो है वो नए ऑर्डर किए, तो उसके साथ बहुत सारी चीज़ें ऑर्डर कर दी, वो दिखाता हूँ क्या है। तो ये आईसी होता है जी, जिसके पास होम थिएटर है उसके स्पीकर में से आवाज़ नहीं आ रही है, तो ये एक छोटी सी चिप है, ये मंगा लें, ये डाल लें। स्पीकर का कनेक्शन इन दोनों से होता है। एक ये सामने लगा, ये ब्लैक कलर का, आप देख लें इस तरह की आइटम है। तो ये, और एक ये बड़ा आईसी है, इसके ऊपर ये प्लेट है। तो ये दो चीज़ें होती हैं जो स्पीकर या बेस से रिलेटेड होती हैं। तो अगर किसी का ये वाला ख़राब हो तो ये चीज़ मंगा लें और ख़ुद ही घर में रिपेयर कर लें, अगर आपके पास टांका लगाने वाला ये आइटम है तो ये मंगाने के मैंने मंगाया है, ये मैं दिखाता हूँ आपको। ये है, ठीक है, ये चीज़ है। इसका नंबर है जी 2030 TEA 2025B। तो ये मैंने मंगाया, अब एक मिलता नहीं है, जैसे कि ये इसका पुराना है, ठीक है, ये इसका पुराना है जो मैंने अभी निकाला है और इसमें नया मैंने ऐड कर दिया है। तो ये है जी नया। तो ये एक मंगाने वाला था मगर इसमें काफ़ी सारे, ये देखें TEA 2025B। तो मेरे में ये लगता है आप अपना देख लें, जिसका जो है वो मंगा के चेंज कर लें, आपके स्पीकर का इशू सॉल्व हो जाएगा। ज़्यादातर इनका यही प्रॉब्लम होते हैं, आईसी जल जाते हैं, ठीक है। और वो मंगाए हैं, तो ये देखें कितने ज़्यादा आए हैं, 10-15 पीस, 10 पीस हैं आई थिंक। तो ये मंगाए, बाद में भी किसी और जगह भी काम आ जाएंगे। तो एक ये मंगाया है, ये मैंने चेंज कर दिया। अभी चेक करते हैं कि चलता भी है या नहीं, अभी मैंने चेक नहीं किया, जस्ट लगाया है, ट्राई करते हैं आज कि काम होता है नहीं। उसके साथ मैंने इसके लिए ब्लूटूथ मंगा लिया, ये चेक करें, ये ब्लूटूथ की चिप है छोटी सी। अब ये पुराना है, इसमें ब्लूटूथ नहीं होता था, यूएसबी लगती है मगर ब्लूटूथ नहीं है। तो ये इतना सा होता है ब्लूटूथ, चेक करें। और छोटी सी चीज़ है, बड़ी काम की चीज़ है। और इसमें कनेक्शन ये 3 होते हैं, आउट आर, ग्राउंड, आउट। ये जो आप स्पीकर के जो आउट वाली तारें होती हैं, जो 3 मैंने दिखाई हैं, वहाँ से कनेक्शन दे लें, या जो थोड़ा बहुत इलेक्ट्रॉनिक्स जानता है वो तो समझता होगा। स्पीकर का आउट दें, आउट एल, आउट लेफ़्ट, आउट राइट, और ग्राउंड से कनेक्ट करें। और फिर इसको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होगी, जिसको एक ग्राउंड के साथ लगाएं, एक VAB इसमें तकरीबन 5 वोल्ट की करंट देना है आपने, इससे ज़्यादा नहीं है, 5 वोल्ट से ज़्यादा नहीं, 12 वोल्ट 6 वोल्ट नहीं देना, फिर ये जल जाएगा। तो आपने ढूंढना है आपके बोर्ड में से या कहीं से। ये बहुत लंबा काम है, बस शॉर्ट्स कट बताता हूँ। ये चिप मंगा लें, आप किसी रिपेयर वाले को दे दें और आपको ब्लूटूथ लगा देगा, या उसी से लगवा लें, वो बाकी खुद देख लेगा। 5 वोल्ट का करंट इसमें देना है आपने, बाकी ये ब्लूटूथ आपका चल जाएगा। और लेफ़्ट राइट इनपुट पे आपने कनेक्शन देना है इसका स्पीकर के, और बस ओके। और इसी के साथ मैंने दूसरा ब्लूटूथ में मंगा लिया, ये वाला, क्योंकि मेरे पास वो पीछे दूसरा जो पुराना पड़ा हुआ है वो भी चेक करें। ये वाला जो मेरे पास सिस्टम पड़ा है ये भी पुराना है, इसमें वो लगाऊंगा। ये बहुत ज़बरदस्त सिस्टम है, ये पुराना है, तो इसमें ना USB ना कुछ, ना मेमोरी कार्ड, तो इसमें वो वाला लगाऊंगा। तो लगाते हुए तो आपको मैं नहीं दिखाऊंगा, जस्ट मैं लगा के खुद भी पहली बार कर रहा हूँ, चेक करूँगा ये चलेगा या नहीं। आई होप के चलेगा। मेरा ये फर्स्ट टाइम है, मैं तजर्बा करने वाला हूँ। अगर चल गया तो आपसे शेयर करूँगा, ना भी चला तो भी बताऊँगा, मगर इंशाल्लाह मैं चला के छोड़ूँगा किसी न किसी तरह। एक ये ब्लूटूथ हो गया, एक ये ब्लूटूथ हो गया। तो ये 2-3 चीज़ें मैं मंगा रहा था होम थिएटर के लिए। उसके अलावा मैंने बहुत सारी चीज़ें मंगा ली छोटी छोटी, जैसे कि
ये देख लें, ये स्विचेस और ये फ्यूज़ मंगा लिए, ये केबल है नॉर्मल कनेक्शन देने के लिए, ये मंगा ली। और इसी तरह ये सारी चीज़ें ठीक है। और ये मंगा लिए, देखें जो वाशर हैं, और ये स्क्रू चाहिए थे। तो काफ़ी सारी चीज़ें मंगा ली हैं। मेमोरी कार्ड मंगा लिया ताकि टम टम मैं जीपीएस में डालूँगा 32 GB का, फिर उसमें नया मैप अपलोड करूँगा। तो ये बहुत सी चीज़ें ख़त्म ही नहीं होती हैं। ये वाली मुझे चाबी चाहिए थी इस स्टाइल में, सीधे स्टाइल में तो मेरे पास है, इस तरह टेढ़े स्टाइल में नहीं थी। एक साइड से 10 है, एक साइड से 12 है। तो ये भी, तो ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत सारी मंगा ली, जैसे कि ये सोल्डरिंग करने के लिए, इसमें वेल्ड सोल्डरिंग करने के लिए जो उसको उतारने के लिए सोल्डरिंग ये केबल होती है। ये जैसे कि ये मैंने आईसी उतारा था, तो ये देखें इसके साथ लगा है, ये सिल्वर कलर का। ये यहाँ से पहले उतारना पड़ता है, फिर नया लगा के नया ये सोल्डरिंग करना पड़ता है। तो ये सोल्डरिंग वायर है, ये भी नई मंगाई है, और एक्स्ट्रा थोड़ी सी थी मेरे पास, मैंने ये पूरी फुल मंगा ली है। और क्या मंगाया, ये छोटी छोटी चीज़ें, ये देखें ये घर के काम की चीज़ें, ये छोड़ें। ये और क्या मंगाया, आई थिंक यही कुछ है। और एक ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है छोटी सी, ये मंगाई है। ये मैं समझ रहा था फ्यूज़ है, मेरे घर की वॉशिंग मशीन है वो चल नहीं रही थी। एक मिनट। तो घर में जो वॉशिंग मशीन है वो चल नहीं रही थी, तो उसका मैं नया वॉशिंग मशीन ले आया, मगर मैंने बाद में देखा कि उसका तो छोटा सा फॉल्ट था। छोटी छोटी चीज़ें ख़राब होती हैं, जैसा कि ये इतनी सी चीज़ ख़राब है, और इसकी वजह से मैं इसको फ्यूज़ समझ रहा था, मगर ये एक मैग्नेटिक स्विच है। ठीक है, ये देखें इसके अंदर दो ऐसे पतलियाँ चीज़ देखें बनी है, ब्लेड से बने। तो ये मैग्नेटिक जो चीज़ होती है ना, जैसे ये है, इसके पास लेके जाए ना तो ये एक्टिव होगा, इसके दोनों तरफ कनेक्शन होगा। तो ये चिप होती है ऐसी, जो वाटर पंप है उसके साथ लगती है। अब मैं मज़ीद डिटेल में नहीं जाना चाहता, ये तो दूसरा ओल्ड वाला ये टूटा हुआ है। एक और चिप होती है उसमें, यहाँ से यहाँ कनेक्शन देने के लिए होता है ये स्विच। तो इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया में ना ये छोटी छोटी चीज़ें बड़ी मज़े की होती हैं। ये मैंने पहली बार सीखा है, तो मैंने देखा है कोई इस तरह का स्विच भी होता है। मुझे ये फ्यूज़ लग रहा था, मगर ये स्विच है, ऑन ऑफ, जैसे बटन होता है ऑन ऑफ वैसे। तो ये जब मखनातीस के पास जाएगा, ऐसे मैग्नेट के पास जाएगा, तो अपना काम करेगा। तो बड़ा ज़बरदस्त चीज़ है ये। तो ये मैंने मंगाई है, अभी मैं ये लगाऊंगा वॉशिंग मशीन में। वैसे तो मैं नई भी ले आया हूँ, मगर कोई बात नहीं, इस पे मैं सीख रहा हूँ। तो ये देखें ये नया है, ये थोड़ा डिफरेंट है, मगर सेम ही काम करेगा। ये देखें कितनी ज़बरदस्त चीज़ है, ये मुझे नहीं पता था आज से पहले। तो इसी तरह जैसे कि ये ब्लूटूथ की चिप है, ये मंगा के लगा लें। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, मगर वो आपकी पुरानी चीज़ों को बहुत ज़बरदस्त कर देते हैं, नया जैसा, मतलब समझ रहे हैं। तो अभी मैं ट्राई करता हूँ, मैंने ये लगाया इसमें, ये देखें इसके नीचे आईसी। अभी मैं इसको सही से कर रहा था, मगर मेरा ये इसकी बैटरी ख़त्म हो गई है, इसको चार्ज करूँगा। तो अभी लगा के चेक करते हैं कि स्पीकर चलते हैं नहीं, और अगर चल गए तो उसके बाद मैं इसको ब्लूटूथ का कनेक्शन दूँगा, ये वाला। तो मैं फिर आपको बताऊंगा चलता है या नहीं, चेक करके देखते हैं। ठीक है। तो एक इशू आ रहा है दोस्तों, मैंने इसको आईसी को जो लगाया है ये बिल्कुल परफेक्ट लगा हुआ है, कोई मसला नहीं है। जहाँ पे नेगेटिव होना चाहिए वहाँ नेगेटिव है, पॉजिटिव पॉजिटिव साइड है। मगर यहाँ पे कुछ स्पार्क दे रहा है, मैंने अभी लगाया है, ऑन हो रहा है, सब कुछ चल रहा है, मगर यहाँ से ना थोड़ा सा मुझे स्पार्क शो हुआ, तो मैंने बंद कर दिया। तो हो सकता है ये आईसी ज़ाहिर है चाइना का है, तो ऑनलाइन मंगाया है अमेज़ोन से, तो या शायद उसमें कोई फॉल्ट है, या इसमें कोई और मेजर बड़ा मसला है जो आईसी को जला रहा है। तो मैं ट्राई करता हूँ, अगर नहीं तो फिर इससे ज़्यादा तो मैं इस पर कुछ नहीं करने वाला। आईसी है मेरे पास, और मेरे पास एक्स्ट्रा ये कोई भी चीज़ नहीं है। इतनी सारी चीज़ें होती हैं, कुछ जला हुआ भी नहीं है, सब कुछ ओके दिख रहा है। हो सकता है कहीं से कोई शॉर्टेज हो। तो अभी मैं ट्राई करता हूँ, इसको क्लीन करता हूँ ब्रश के साथ दोबारा से। हो सकता है कुछ लिक्विड रह गया हो इसलिए स्पार्क कर रहा हो। तो चलें ट्राई करते हैं, देखते हैं क्या बनता है। कुछ ना कुछ तो सीखेंगे ना इससे भी। तो अभी मैंने इसको ब्रश से बिल्कुल क्लीन कर दिया है। ये जो लिक्विड हम यूज़ करते हैं ना सोल्डरिंग के दौरान, शायद वो लगा था, तो हो सकता है उसकी वजह से स्पार्क हो। तो अभी इसकी लाइट पहले ऑफ़ करते हैं कहीं से। लाइट ऑफ़ करने के बाद अब, अरे बाप रे, अब स्विच ऑन करता हूँ। अभी ये मेरे कनेक्टेड नहीं है जो साइड वाले, ये बाद में चेक करूँगा चलते हैं या नहीं। अभी जस्ट इसको ऑन करते हैं। पहले ऑन ही किया है तो स्पार्क मारा है उसने, यहाँ से नोटिस करें। फ़िलहाल कोई स्पार्क नहीं है, उस वक्त स्पार्क आ रहा था और स्पीकर में से थोड़ी चिड़ की आवाज़ आ रही थी। तो ये आई थिंक सिर्फ क्लीनिंग का मसला था, और जो कि ओके हो चुका है। आई होप
अब मसला ना करे। चलें अभी इसका कनेक्शन देता हूँ, फिर कोई म्यूज़िक लगा के चेक करता हूँ। अभी इसको चेक करते हैं दोस्तों। न्यू आईसी जो हमने डाला है, स्पार्क कर रहा था, हमने क्लीन किया, अभी स्पार्क नहीं कर रहा है। तो अभी इसको कनेक्ट करके देखते हैं। मैं ऊपर से मेमोरी कार्ड ले आया हूँ, इसमें 2-4 म्यूज़िक हैं, वो लगाते हैं चलता है या नहीं। तो पहले तो इसके ये नीचे बेस सिस्टम होता है, वो भी काम नहीं करता ठीक से, चिड़चिड़ करता था, और ये दोनों बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही थी। तो इनको मैंने ये डायरेक्ट किया है, जैसा कि पीछे मैंने बताया है। ऊपर से इनके ये पिन ख़राब हैं, पीछे से डायरेक्ट कर दिया है, और यहाँ पे मैं इनके कनेक्शन दूंगा और अभी देखता हूँ चलते हैं या नहीं। तो चलें जी, यहाँ से पहले इसको स्विच ऑन करते हैं। हाँ जी, साउंड तो दिया है इसने नीचे से चुप करके ऐसे, तो मतलब चल रहा है। यूएसबी लगाते हैं। हाँ जी, लगाते साथ ही चल पड़ा है। बेस बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। पहले काम करता था तो चिड़चिड़ करता था, इसका मतलब ये अब ठीक हो चुका है, क्योंकि इसके साथ मैंने बड़े स्पीकर लगाए थे ये हटा के, तो इसलिए ऐसी जला होगा। और अभी इसकी आवाज़ ठीक है, चिड़चिड़ नहीं कर रही है। और अभी ये दो चेक करते हैं चलते हैं या नहीं। इनका नेगेटिव मैंने दोनों का लगाया हुआ है, बस पॉजिटिव पॉजिटिव लगाते हैं। मोबाइल रखने की जगह भी नहीं है कोई, यहाँ से लगा के दिखाते हैं आपको। छोटा सा काम होता है, आईसी चेंज करें और देखें चीज़ चल पड़ती है। हमारी तो मुझे लगता है चल पड़ा है। चलें जी, नेगेटिव मैंने पहले से लगाए, पॉजिटिव लगाते हैं। ये भी बिल्कुल ठीक है। और अभी दूसरा चेक करते हैं। अभी ये दोनों काम कर रहे हैं जी, ये चेक करें आप। तो ये तो काम हमारा हल हो चुका है। अभी बस इसको ब्लूटूथ लगाना है, वो देखते हैं कैसे। वो मुझे अभी आइडिया नहीं है, मैं सर्च करूँगा, मतलब चेक करूँगा कहाँ से 5 वोल्ट आ रहा है, तो वहाँ से कनेक्शन दूंगा। बाकी तो आउट के साथ कनेक्शन देना है। ये भी चेक करें, ये लेफ़्ट राइट दोनों काम कर रहे हैं, और नीचे बेस भी है। तो ये वाला काम तो हमारा बिल्कुल डन हो चुका है। अभी चलते हैं नेक्स्ट काम की तरफ, जो ब्लूटूथ है उसका फिर लगा के वो भी चेक करते हैं आज ही कि चलता है या नहीं चलता है। ओके, तो दोस्तों आपने इसको 5 वोल्ट कहाँ से देना है जो चिप है, ठीक है। उसको 5 वोल्ट करंट के लिए हमें ये देखें, ये इसका करंट आ रहा है, इन हो रहा है, ये तकरीबन 13-14 वाट आ रहा है। मैंने चेक किया है नेगेटिव पॉजिटिव, मगर ये सही नहीं है। आपको करंट चाहिए 5 वाट, उससे ज़्यादा वो चिप जल जाएगी। तो ये जैसे कि यूएसबी की ये बनी हुई है आगे, इसी में से हम 5 वाट का कनेक्शन लेंगे इसके चलाने के लिए। और ये नज़र आ रहा होगा आपको ऑक्स लेफ़्ट, ऑक्स राइट, ऑक्स ग्राउंड। तो बाकी की 3 केबल्स हमने इस पे कनेक्ट करनी है, और 2 इसको करंट देना है। तो 5 वोल्ट का करंट यहाँ से मैं देता हूँ, फिर यहाँ से मैं इसको इनपुट देता हूँ, फिर चेक करते हैं ब्लूटूथ चलता है या नहीं। जैसे इस पे आप 5 पॉइंट देख रहे हैं, ये 2 आपने इसको इलेक्ट्रिसिटी देनी है, करंट देना है, और यहाँ से इस आपको उसमें कनेक्शन देना है ऑक्स से जो इनपुट होता है, ठीक है। तो जैसे कि मेरे केस में जो मेरा ये सीन है, ये वाला आउटपुट है, इस पे नहीं देना, इनपुट पे पहले देते हैं, अगर ना चला फिर उधर दे देंगे। बेसिक रूल ये है कि यहाँ देना है, और बिजली के लिए वहाँ से 5 वोल्ट लेना है हमने पहले से। तो वो चेक करने के लिए आपको इसके ये ऊपर इसका ग्राउंड है, यहाँ पे ब्लैक लगाएं, और नीचे के पॉइंट पे रेड पे एक एक लगा के चेक करें, जिस पे 5 वोल्ट आए वही होगी। नॉर्मली फर्स्ट होती है वहाँ से। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं थोड़ा सा आपको दिखा भी देता हूँ, ये चेक करें। अभी ये आ गया इसका नेगेटिव पॉइंट, ठीक है। जो ये मैं कैमरा भी पकड़ा हुआ है, यहाँ पे मैं लगाता हूँ नेगेटिव, फिर मैं नीचे फर्स्ट पे लगा के आपको दिखाता हूँ। पहले मैं नेगेटिव लगा लूँ ठीक से। तो नेगेटिव को मैंने फंसा दिया ऊपर, और अभी वो मल्टीमीटर पे देखें, मैं इसके फर्स्ट पॉइंट पे लगा रहा हूँ, ये चेक करें। ये मेरे हाथ भी कांप रहे हैं। ये फर्स्ट पिन पे लगाया, ये बिल्कुल 4 पॉइंट, ये डीसी करंट होता है, ठीक है।
तो 5 वोल्ट पूरा आ रहा है, यहीं से कनेक्शन दूंगा, बाकी के 4 छोड़ दूंगा। तो फाइनली कनेक्शन मैंने सारे दे दिए इसको, ये चेक कर सकते हैं आप। इसके कवर को मैंने सुराख किया ड्रिल के साथ, एकदम प्रोफेशनल काम जो होता है वो किया है। उसमें से 5 केबलें होती हैं, 2 जो इसको कनेक्शन पावर देंगी और 3 जो इसका साउंड निकालेंगी। 5 केबल्स बनती हैं। तो ये देख सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया था आपको मैं कहाँ कहाँ कनेक्शन देने वाला हूँ। नेगेटिव दिया है ऊपर यहाँ पे, और 5 वोल्ट का वो नीचे फर्स्ट पे, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, ये जो ऑक्स के ये नज़र आ रहे हैं, ऑक्स एल, ऑक्स आर, ग्राउंड, लेफ़्ट राइट ग्राउंड कनेक्शन देके यहाँ से बाहर। फिर सेम चिप पे भी ऐसे ही ये आउट राइट ग्राउंड और आउट लेफ़्ट पे कनेक्शन दिया है। और ये देख सकते हैं आप ऊपर कनेक्शन दूसरा भी दे दिया है, 5 वोल्ट वाला भी, नेगेटिव पॉजिटिव। अभी बस इसको बंद करना है, पैक करना है, कनेक्शन देना है सारा कुछ, और वापस लगा के चेक करते हैं कनेक्ट होता है या ऑन होता है या नहीं, ठीक है। सब कुछ रेडी हो चुका है दोस्तों, सारा कुछ जो भी नेट, स्क्रू, पेच, एवरीथिंग सब अपनी अपनी जगह पे लग चुका है, सारे कनेक्शन हो चुके हैं। ये देख सकते हैं आप, टेप वेप लगा के सब कुछ सिक्योर हो चुका है, एवरीथिंग रेडी है। बस अभी टाइम है इसको स्टार्ट करके ऑन करके चेक करना है कि काम करता भी है या नहीं। काम तो करना चाहिए, बिल्कुल ठीक तरीके से लगा है, सब कुछ जैसे होना चाहिए। तो चलें स्टार्ट करते हैं, स्विच लगाते हैं जी, देखते हैं या तो पटाखा मारेगा या चलेगा, कुछ तो करेगा। लगा तो जिस तरह होना चाहिए उसी तरह पटाखा नहीं मारना चाहिए, फिर भी इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई पता नहीं होता है, छोटी सी मिस्टेक और गड़बड़। तो स्विच ऑन है, आप है पता नहीं, ये ऑन किया हमने, ये इसने साउंड किया, ठीक है। लाइट भी जल गई, ये भी टूटी हुई थी, अंदर गिरी हुई थी, मैंने वापस लगाई है, लगे। अभी इसको ब्लूटूथ ऑन करते हैं मोबाइल पे कि कोई ब्लूटूथ शो हो रहा है या नहीं। ऑन तो मैंने किया है ब्लूटूथ, रिफ्रेश करते हैं। ये चेक कर सकते हैं जी, ये नया ब्लूटूथ है 5.0 BT म्यूज़िक, इस पे कनेक्ट करते हैं। ये इसी पे लिखा हुआ था 5.0 BT म्यूज़िक, यही होना चाहिए। अब कनेक्ट नहीं हो रहा है, यही होगा, देखते हैं। काफ़ी टाइम ले रहा है, या इसको मोड वगैरह चेंज करके देखते हैं। मोड कुछ भी नहीं हुआ है, कोई साउंड नहीं आ रहा है। फिर मोड कनेक्ट करते हैं यहाँ से दोबारा से, कनेक्ट नहीं हो रहा है, आ रहा है, शो हो रहा है, कनेक्ट नहीं हो रहा है फ़िलहाल। तो 1 मिनट थोड़ा टाइम लगेगा, मैं इसको चेक करता हूँ कनेक्ट क्यों नहीं हो रहा है। हो जाना चाहिए, देखें कनेक्टिंग हो रहा है, कनेक्ट नहीं हो रहा है। वैसे यही है ब्लूटूथ, चेक करते हैं क्यों कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो चेक करें, इसके कनेक्शन का एक्सेस आ गया है, पेयर बस करना है तो हो जाएगा डायरेक्ट। पेयर किया हमने, आवाज़ आई है आपको, कनेक्ट भी हो चुका है। अभी कोई म्यूज़िक प्ले करके देखते हैं चलता भी है या नहीं। चलना चाहिए, कनेक्ट तो हो गया है। चल पड़ा है जी, ये चेक करें, चेक करें अभी, ठीक है जी, काम तो कर रहा है। तो काम हमारा हो चुका है जी। जब खुशी होती है कोई छोटा सा काम ऐसे हो जाए। तो ये मेरा बिल्कुल डेड पड़ा हुआ था, इसको वापस से ठीक किया है, आईसी डाला है, और स्पीकर काम नहीं कर रहे थे, और फिर ये ब्लूटूथ भी लगा दिया है। तो अभी ये मेरा समझ लें बिल्कुल रिफ़्रेश न्यू चीज़ हो गई है। तो अब इसको इधर गैराज में या नीचे जिम में रखूँगा, दूसरा भी है उसको भी ब्लूटूथ लगाऊंगा, वो अलग से वीडियो आएगी। तो एक जिम में रहेगा और एक यहाँ गैराज में काम करता हूँ, कभी गाड़ी बाइक पे, तो साथ में बैकग्राउंड पे म्यूज़िक थोड़ा लगा हो तो बंदा बोर नहीं होता है। तो ये थी आज की वीडियो, थैंक यू फॉर वाचिंग, आई होप आप लोगों ने भी कुछ सीखा होगा। तो ये थी आज की वीडियो, थैंक यू फॉर वाचिंग, आई होप आप लोगों ने भी कुछ सीखा होगा। मैंने ये फर्स्ट टाइम किया और मुझसे हो गया है, तो आप भी ट्राई करें, हो जाएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।